बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हरी मिर्च खाओ, जोड़ों का दर्द ख़त्म हो जाएगा। रोटी को दूध में डुबोकर खाओ, बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी। रोटी खाते वक्त छोटे छोटे लुकमे खाओ, हाजमा कभी ख़राब नहीं होगा। हामला ख़वातीन सुबह के वक्त सलाद का इस्तेमाल करें, इससे बच्चा तंदुरुस्त पैदा होता है। किसी भी बीमारी के बाद ग़िज़ा हमेशा कम खाएं। गुस्से की हालत में खाना खाने से बदहज़मी का मसला हो जाता है। बांझपन की बीमारी हो तो जौ का दलिया खा लिया करें। जिन औरतों के बाल झड़ना नहीं रुक रहे, वो सरसों के तेल में सफ़ेद प्याज का रस निकाल कर बालों में लगाएं। फटकड़ी बारीक पीसकर होंठों पर लगा ली जाए तो मोटे होंठ पतले हो जाते हैं। अरदी ऐसी सब्ज़ी है जो गुर्दों की बीमारी को दूर करती है। नाजरीन, आप इन चीज़ों पर अमल करें और दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अगर आपका पेट मुसलसल मोटापे की तरफ बढ़ रहा है तो चीनी, सफ़ेद चावल और मैदे से बनी अशिया से परहेज़ करें। चावल और मैदे से बनी अशिया से परहेज़ करें। माहवारी का बाकायदगी से ना होना बांझपन का सबब बन सकता है। इसके अलावा माहवारी में खून कम आना, दर्द का ज़्यादा होना, ऐसे मसाइल के हल के लिए औरतों को दिन में एक अंजीर दूध में पकाकर खानी चाहिए। बस ये 5 बातें याद रखो, आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। नींद से इतना भी प्यार ना करो कि मंजिल ख्वाब बन जाए। हारने से मत डरो। हार वो सबक है जो आपको बेहतरीन इंसान बनाने का मौका देती है। हर वक्त जीतने का जज्बा होना चाहिए, क्योंकि तकदीर बदले या ना बदले मगर वक्त ज़रूर बदलता है। अगर अपने मंजिल को हासिल करना है तो अपने काम करने का तरीक़ाकार बदलो, इरादा नहीं। ये वक्त तुम पर थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन आने वाली ज़िंदगी तुम्हारी खुशगवार होगी। अजवा खजूर खाने से कैंसर जैसी बीमारी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगती है। नाजरीन, अजवा खजूर जन्नत के मेवों में से एक मेवा है। नींद ज़्यादा खाने से झुर्रियाँ कम हो जाएंगी। जो बच्चे ज़्यादा रोते हैं उनके सर की जैतून के तेल से मालिश करें, बच्चे रोएंगे नहीं। जो औरतें खड़े होकर काम करने की आदी हों वो जल्दी बूढ़ी हो जाएंगी। ज़्यादा तेज़ चलने वाली औरत और तेज़ी से काम करने वाली औरतों के घुटने कमज़ोर हो जाते हैं। असर के बाद सोने से याददाश्त कमज़ोर होती है और भूलने की बीमारी लग जाती है। दिन के वक्त पानी के कम इस्तेमाल से चेहरा ख़राब हो जाता है और रंग सांवला पड़ जाता है। दिन में ज़्यादा वज़ू में रहने से रिस्क में बरकत होती है। जिस औरत का बदन फूल जाए, ऐसी औरत के रोज़ाना आधा घंटा चलना चाहिए। अगर ख़ारिश से हमेशा के लिए बचे रहना चाहते हो तो बड़ा गोश्त इस्तेमाल ना करो। गीले बालों में कंघा करने से ग्रेज़ करो, इससे बाल जल्द कमज़ोर हो जाते हैं। फलों के ज़्यादा इस्तेमाल से इंसान डिप्रेशन के मर्ज़ से महफूज रहता है। नहाने से 10 मिनट कबल नारियल के तेल से चेहरे की मालिश करें, आपकी जिल्द नरम व मुलायम हो जाएगी और अच्छी रहेगी। शाम को अदरक खाने से जहन तेज़ होता है। शाम के वक्त चावल खाने से पेट की चर्बी तेज़ी से बढ़ती है। अगर बाल काले करने हैं तो अनार के रस से बालों को धो डालो, इससे बाल आस्ता आस्ता काले हो जाएंगे। रात का खाना छोड़ देने से औरत जल्दी बूढ़ी होती है। रोटी कमाना बड़ी बात नहीं है, बल्कि फैमिली के साथ बैठकर खाना बड़ी बात है। रोटी खाना बड़ी बात नहीं है, बल्कि फैमिली के साथ बैठकर खाना बड़ी बात है। जिसका गला बैठ जाए वो सौंफ के दाने चूस ले, गला उसी वक्त खुल जाएगा। आंवले का मुरब्बा बाल गिरने से बचाता है।
नाज़रीन, छोटे छोटे टोटके बहुत अच्छे होते हैं और ये आजमाए हुए टोटके होते हैं। इन पर अमल करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। चाय का इस्तेमाल जोड़ों में दर्द का बायस बनता है। नहार मुँह पुदीने वाला पानी पीने से चेहरे पर कभी भी दाने या छाइयाँ नहीं निकलती। एक मरतबा हफ्ते में पेशाब वाली जगह पर सरसों का तेल गालो, ज़िंदगी भर बवासीर का मसला नहीं होगा। अगर आपके हाथों की जिल्द स्याह पड़ जाए तो सोने से पहले लीमू का रस लगा लें। सोते वक्त कभी टाइट कपड़े पहनकर मत सोएं, इससे गैस या कब्ज़ का मसला हो सकता है और नौ उम्र बच्चों की हड्डियां बनना रुक सकती हैं। नौ उम्र बच्चों की हड्डियां बढ़ना रुक सकती हैं। मोबाइल को अपने पास या तकिए के नीचे रख कर मत सोएं। जोड़ों की तकलीफ और दर्द से निजात के लिए मछली खाएं। सुबह की सुस्ती और काहली से बचने के लिए अदरक का इस्तेमाल ज़रूर करें। दमा की शिकायत की सूरत में प्याज का इस्तेमाल बढ़ा देना चाहिए। क्या आप जानते हैं, रोज़ाना मुस्कुराते हुए 10 मिनट पैदल चलना डिप्रेशन को दूर करता है। याद रखिए, मर्दों के बांझपन की बड़ी वजह नशा और सिगरेट नोशी वगैरह है। नफ्सियात का कहना है, जो बंदा ज़्यादा खाता है वो परेशान सा रहता है। जो छोटी छोटी बातों पर गुस्सा कर जाता है वो तवज्जो चाहता है। जो ज़्यादा सोता है वो बहुत उदास है। अंजीर के इस्तेमाल से गाल गुलाबी होते हैं, मैदा ठीक होने लगता है और जिस्म में ताकत आती है। कब्ज़ और बदहज़मी दूर होती है। कलवंजी का इस्तेमाल ज़िंदगी में ज़रूर करो। इसमें मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है। नारियल के तेल में लीमू का रस मिलाएं और रोज़ाना लगाएं। होंठों की स्याही भी दूर होगी और गुलाबी भी हो जाएगी। शहद को 15 मिनट चेहरे पर लगाकर छोड़ दें, ये झुर्रियों को आने से रोकेगा। चेहरे पर खीरा लगाने से चेहरे की झुर्रियों का खात्मा हो जाता है। जो रोज़ाना अपने हाथों और हथेलियों पर और पाँव के तलवों पर तेल लगाकर सोते हैं वो काफ़ी बीमारियों से महफूज रहते हैं। अमरूद खाने से ज़हनी तनाव में कमी होती है। ऊंचा बोलने वाली औरत बेहया होती है। बड़े मुंह वाली औरत के नखरे ज़्यादा होते हैं। बलगमी खांसी के लिए सफ़ेद नमक, हल्दी और देसी अजवाइन 6 ग्राम लेकर तवे पर हल्का सा भून लें और एक चुटकी दिन में 2 मरतबा नीम गर्म पानी के हमरा लें। इससे कुछ अरसे के इस्तेमाल से पुरानी खांसी भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। शुगर से निजात के लिए सुबह खाली पेट 5 दाने कलवंजी के खाने से इंशाअल्लाह शुगर का मर्ज ख़त्म हो जाएगा। खजूर खाने के फ़ौरन बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हाजमा खराब हो जाता है। इसबगोल का इस्तेमाल मैदे की जलन और तेज़ाबियत से बचाता है। सर में दर्द उठे या चक्कर आए तो फ़ौरन थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा मुँह में डाल लो, वरना दर्द ख़त्म हो जाएगा। कच्ची गाजर खाने से हुस्न पैदा होता है। 3 ऐसी ताकत और क़ुव्वत पैदा करने वाली सब्जियां जो मर्दों को ज़रूर खानी चाहिए: अदरक, पालक और शलजम। अगर आप हमेशा अपनी जवानी को कायम रखना चाहते हैं तो नहार मुँह नीम गर्म पानी में खजूर का दाना भिगोकर मुँह में डाल लिया करो। पट्टों को ताकत और कुव्वत देने के लिए महीने में 3 बार बकरी के पाए खा लिया करो। नहार मुँह अदरक और लीमू का रस पानी में मिलाकर पी लिया करो। बुढ़ापे में भी चेहरा जवान नज़र आएगा। बच्चे की पैदाइश के बाद पेट लटक जाते हैं तो औरतें बंद गोभी खाना शुरू कर दें। पेट बढ़ जाने की सूरत में औरत अदरक ज़्यादा खाए।
لوگ ہاتھ آپ سے نہیں بلکہ آپ کی حیثیت سے ملاتے ہیں۔ یہ بات بالکل درست ہے۔ دانت ایسی چیز ہے جو 2 مرتبہ بندے کو تحفے میں ملتی ہے اور تیسری مرتبہ خود خریدنی پڑتی ہے۔ عام انسان ایک دن میں 30,000 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ جو سوتے ہوئے خراٹے لے اس کی عمر بڑی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔